शिवाय। हर हर महादेव। स्वागत है आप सभी के अपने इस YouTube चैनल जीवन जीने की कला में। आइए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो के माध्यम से जानते हैं शकुन शास्त्र के अकॉर्डिंग छींक से जुड़े हुए शकुन और अपशकुन के बारे में। जी हाँ, हमारे समाज में कई मान्यताएं प्राचीन समय से चली आ रही हैं। इन्हें शकुन और अपशकुन से जोड़ करके देखा जाता है। घर से निकलते समय छींक आना अपशकुन माना जाता है। छींक से जुड़ी ऐसी अनेक मान्यताएं हमारे समाज में प्रचलित हैं। चिकित्सा विज्ञान के नजरिए से छींक आना एक सामान्य मानवीय प्रक्रिया है। हमारे समाज में छींक को शकुन अपशकुन से जोड़ करके देखा जाता है। बचपन में हम सभी ने देखा होगा कि जब किसी को छींक आती थी तो दादी माँ छींक से जुड़े शकुन अपशकुन के बारे में हमें बताती थी। तो आज हम आपको ऐसे ही छींक से जुड़े कुछ ऐसे ही शकुन अपशकुन के बारे में बताने जा रहे हैं। आइए जानते हैं इसी बारे में। यदि घर से निकलते समय कोई सामने से छींकता है तो कार्य में बाधा आती है। अगर एक से अधिक बार छींकता है तो कार्य सरलता से हो जाता है। यदि कोई व्यक्ति दिन के प्रथम पहर यानी कि सुबह 6 से 9 बजे तक में पूर्व दिशा की ओर छींक की ध्वनि सुनाता है तो उसे अनेक कष्ट झेलने पड़ते हैं। दूसरे प्रहर में यानी कि सुबह 9 से 12 बजे तक में सुनता है तो शारीरिक कष्ट तीसरे प्रहर यानी कि दोपहर से 12 बजे से लेकर के 3 बजे तक के बीच में सुनता है तो दूसरे के द्वारा स्वादिष्ट भोजन की प्राप्ति, और चौथे प्रहर यानी कि 3 से शाम 6 बजे तक में सुनता है तो किसी मित्र से मिलन हो सकता है। शकुन शास्त्र के अनुसार किसी प्रवासी यानी कि कोई मित्र या रिश्तेदार हो सकता है। इसके जाते समय कोई उसके बाईं ओर छींकता है तो यह शुभ संकेत होता है। अगर जरूरी न हो तो ऐसी यात्रा टाल देनी चाहिए क्योंकि यह अशुभ संकेत होता है। अगर जरूरी न हो तो ऐसी यात्रा को टाल देनी चाहिए। कोई वस्तु खरीदते समय यदि छींक आ जाए तो खरीदी गई वस्तु से लाभ होता है। सोने से पहले और जागने के तुरंत बाद छींक की ध्वनि सुनना अशुभ माना जाता है। नए मकान में प्रवेश करते समय यदि छींक सुनाई दे तो प्रवेश स्थगित कर देना ही उचित होता है, या फिर किसी योग्य ब्राह्मण से इसके बारे में विचार करके ही घर में प्रवेश करना चाहिए। व्यापार आरंभ करने से पहले छींक आना व्यापार में सफलता का सूचक है। कोई मरीज यदि दवा ले रहा है और छींक आ जाए तो वह शीघ्र ही ठीक हो जाता है। धार्मिक अनुष्ठान या यज्ञ आदि आरंभ करते समय कोई छींकता है तो अनुष्ठान पूरा होने में समस्याएं आती हैं। शकुन शास्त्र के अनुसार भोजन करने से पहले छींक की ध्वनि सुनना अशुभ माना जाता है। यदि घर से निकलते समय कोई सामने से छींकता है तो कार्य में बाधा आती है, लेकिन एक से अधिक बार छींकता है तो कार्य आसानी से पूरा हो जाता है। तो शकुन अपशकुन शास्त्र के अकॉर्डिंग छींक से जुड़ी हुई ये वीडियो रही आप सभी के लिए। ऐसी ही नई वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि नई वीडियो जब भी लेकर के आए नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे पहले मिले। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही। विदा लेते हैं आज के इस एपिसोड से। जुड़ेंगे नए एपिसोड में। तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें, आनंदित रहें, प्रेम से बोलें हर हर महादेव।